बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट प्रचंड ताती मिल त्राही आज आसंता 20 तारिख जाए घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना 21 पर संपूर्ण गायब हो ग्रीष्म प्रभाव जानिबा संपूर्ण खबर ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखछोती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजे रखतांतु तेबे प्रचंड तातीरु मिलिबो त्राही आदि ठारू राज्यर विभिन्न स्थान में घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा हेबो कालबैशाखीर प्रभाव उपकूल पश्चिम और दक्षिण ओडिशा सबुठी वर्षा कराइबो तेबे 20 तारिख जाए एभली स्थिति लागि रहिबो पानीपाग विभाग पूर्वानुमान कहूछि आज राज्यर 12 स्थान में वर्षा पई येलो वार्निंग जारी होइछे तेबे सेही समस्त जिला गुडी कहूछि मयूरभंज बालेश्वर भद्रक मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा गजपति गंजाम नवरंगपुर कलाहांडी कंधमाल और केन्दुझर रे वर्षा होई पारे आसंता काली पई 20 जिला को येलो वार्निंग दिया जाइछे उपकूल ओडिशा समेत अभ्यंतर ओडिशार विभिन्न स्थान में वर्षा होई पारे सेपरि 18 उत्तर उपकूल ओडिशा समेत मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा गजपति गंजाम कलाहांडी कंधमाल नवरंगपुर और नुआपड़ा विभिन्न स्थान में वर्षा होई पारे 19 और 20 तारिख में दक्षिण ओडिशा और उत्तर ओडिशार विभिन्न स्थान में वज्रपात सह वर्षा संभावना रही आईएमडी जीएफएस मॉडल पूर्वानुमान अनुसार आज उपकूल और दक्षिण ओडिशार अधिकांश अंचल में सर्वोच्च तापमात्रा 40 डिग्री तलक खसी पश्चिम और केन्द्रीय ओडिशार अनेक अंचल में किंतु ताती जारी रहिबो तेबे सोमवार और मंगलवार पश्चिम ओडिशार केतेक अंचल को छाड़ीदेले आउ कौनसी स्थान में ग्रीष्म प्रभाव स्थिर रहिबो नाही 20 तारिख पर सारा राज्य में दिन तापमात्रा स्वाभाविक रहिबो कांभा अंचल को छाड़ीदेले तापमात्रा 40 डिग्री नाही बोली जीएफएस मॉडल आकलन करिछि तेबे शुक्रवार भली शनिवार भी राज्य में ग्रीष्म लहरी रहिथिला जदियो शुक्रवार तुलना रे अधिकांश स्थान में तापमात्रा शनिवार कम थिला तथापि आश्वस्ति मिली नथिला दिन 11 बाहर को गले देह हाथ पोड़ी जाउथवा परि जणा पड़ुथिला 12टा पर स्थिति असंभाळ हैला गरम सांग को गुळीगुळीरे लोके कलबल हेउथिले तेबे बौद्ध राज्यर सबुठारु उत्तप्त सहर पालटिथिला एठारे सर्वाधिक तापमात्रा 42.5 डिग्री रहिथिला बौद्ध पछकु झारसुगुड़ा राज्यर उत्तप्त तालिकार द्वितीय रे थिला यहाँ पर तापमात्रा 42.2 डिग्री रहिथिला तालचेरे 42 भुवनेश्वर और बलांगीर रे 41.7 राउरकेला रे 41.6 भवानीपाटना और कटक रे 41.2 केन्दुझर सुंदरगढ़ और टिटलागढ़ रे 41 ढेंकानाल रे 40.8 संबलपुर रे 40.9 चांदबाली और सोनपुर रे 40.7 बरालाखेमुंडी रे 40.4 हीराकुद रे 40 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड होइछे तेबे शुक्रवार बारिपदा विश्वर सबुठारु उत्तप्त सहर थिला किंतु शनिवार एठारे तापमात्रा एकाथरके 7 डिग्री कमी जाइथिला वर्षा जोगु तापमात्रा खसी 36.6 डिग्री रहिथिला टिटलागढ़ रे तापमात्रा 1.5 डिग्री सोनपुर रे 1.4 संबलपुर रे 1.3 सुंदरगढ़ रे 1 डिग्री कमिछे भुवनेश्वर रे शुक्रवार तापमात्रा 40.6 डिग्री थिबा बेले 1 डिग्री बढ़िछे।